लो जी, आज इसको 2 दिन बाद छोड़ा है तो ये ज़्यादा ही इंजॉय करना शुरू हो गई है। बहुत खेलती होती है, अतीक भाई कह रहे हैं मेरे साथ भी। हाँ जी, चल शाबाश, कर इंजॉय। अच्छा दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल सामा के बट। जिस दोस्त भाई को भी असील मुर्गों का शौक़ है, गाय वगैरह सेलिंग परचेजिंग का काम है, या फिर असील मुर्गे चाहिए, वो अकाउंट को फॉलो कर लें। मुनासिब कीमत पर आपको गाय और असील मुर्गे शौकीन हज़रात के लिए इस फार्म से और इस चैनल के थ्रू आपको मिल सकते हैं। दुआओं में याद रखें, मिलते हैं इंशाल्लाह अपनी नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़।